નમસ્કાર વાહલા વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ છ સેમેસ્ટર પહેલું અને વિષય હિન્દી પાંચમું એકમ છે ધરતીકો મહેકાય એ એકમનું પાઠનું સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અભ્યાસ એનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે કલર ફોન્ટ સાથે કલર અક્ષરોમાં તમે ખૂબ સરળતાથી લખી શકો વાંચી શકો એવી સૂઝબૂઝ સાથે તમારી સમક્ષ મૂકવાનો પ્રયત્ન કરેલો છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમે જો નવા છો તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને ચેનલમાં હાઇપ્સ કરવાનું ભૂલતા નહીં કારણ કે હાઇપ્સ કરવાથી સૌથી પહેલાં વિડીયો તમારા સુધી પહોંચે છે અને તમને લખવામાં અને વાંચવામાં ખરેખર ખૂબ મદદરૂપ થશે તો વધારે સમય નહીં લેતા આપણે ધરતીકો મહેકાય એ જે પાંચમો એકમ છે તેનો અભ્યાસ અને સાજ્ય સોલ્યુશનની ચર્ચા કરીએ મિત્રો આ એકમનો પહેલો પ્રશ્ન છે इस काव्य को टैप रिकॉर्डर द्वारा सुनिए और समोगान करवाइए तो आपकी कक्षा में टैप रिकॉर्डर लाकर या सी डी डी प्रोजेक्टर या स्मार्ट टीवी में उसका गान करवाना है उसके बाद है यदि सूरज न निकला तो, तो उसका उत्तर है यदि सूरज न निकलता तो दिन न होता हमें सूर्य का प्रकाश न मिलता सूर्य प्रकाश न होने पर कहीं वनस्पति न होती ઓર હરિયાકા નામો નિશાન ન હોતા સૂર્ય કે ન નીકળને પર ન બાદલ બન બનતે ઓર ન વર્ષા હોતી બીજો પ્રશ્ન છે મિત્રો એક કલર ફોન્ડ સાથે તમારી સમક્ષ મૂકવાનો એક પ્રયત્ન કરેલો છે જે ખરેખર તમને ગમશે જો તમને ગમે તો કોમેન્ટ બોક્સમાં કોમેન્ટ લખજો અને ચેનલના સે હાઇપ્સ કરજો બીજું છે યદિ બગીચે મેં પેડ ચલતે હોતે તો તો ઉસકા ઉત્તર હૈ यदि बगीचे में पेड़ चलते होते तो बड़ी अफरा तफरी मच जाती वे आपस में टकराते और उनकी शाखाएँ और टहनियाँ टूट टूट कर नीचे गिर जाती कोई व्यक्ति बगीचे में जा नहीं सकता सचमुच वह एक विलक्षण दृश्य होता तीसरा प्रश्न है यदि दीपक बोलता तो यदि दीपक बोलता तो वह अपनी आत्मकथा सुनाता रात में होने वाले अनेक दिलचस्प घटनाएं हमें दीपक के मुंह से सुनने को मिलती चौथा है यदि पेड़ पौधे न होते तो पेड़ पौधों से दुनिया में हरियाली छाई रहती है उनसे तरह तरह के फूल फल जड़ी बूटियां आदि मिलते हैं यदि पेड़ पौधों के बिना हरियाली न होती तो उपयोगी चीज़ें न मिलती और दुनिया वीरान में बदल जाती उसके बाद तो बीएस का तीसरा प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए इसमें पहला है आपके आसपास में कौन कौन से फूल दिखाई देते हैं तो इसका उत्तर है हमारे आसपास गेंदा चमेली गुड़हल और चंपा के फूल दिखाई देते हैं दूसरा प्रश्न है। प्रकृति के तत्व कौन कौन से हैं प्रकृति के पांच तत्व है अग्नि जल पृथ्वी वायु और आकाश प्रकृति से हमें क्या क्या मिलता है तो प्रकृति से हमें हवा पानी और प्रकाश मिलते हैं तरह तरह के पेड़ पौधे और फल फूल हमें प्रकृति से ही मिलते हैं उसके बाद चौथा प्रश्न है नाम और उसके काम फूल तो खुशबू देता है सूरज गर्मी देता है दीपक अंधेरा हरता है और मानव अच्छे अच्छे काम करता पांचवा है कि नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द कविता में से ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो इसमें पहला है पुष्प तो उसका समानार्थी है फूल वाक्य प्रयोग मुझे फूल पसंद है दूसरा है रवि तो उसका समानार्थी है सूरज वाक्य प्रयोग हम सूरज को नमन करते हैं तीसरा है भूमि इसका समानार्थी धरती वाक्य यहाँ की धरती उपजाऊ है चौथा शब्द है मानव इंसान इंसान अक्लमंद प्राणी है दिया यानी कि दीपक रात में दीपक प्रकाश देता है उसके बाद है चित्र के आधार पर पांच छह वाक्य लिखिए आपके अभ्यास में एक चित्र दिया गया है मैंने इसके आधार पर कुछ वाक्य यहाँ लिखा है जो आप देख सकते हैं सूर्य दुनिया को प्रकाश देता है सूर्य का उदय पूर्व दिशा में होता है शाम को वह पश्चिम दिशा में अस्त होता है सूर्य हमारे जीवन का आधार है इसलिए हम उसे देवता मानते हैं सूर्योदय होने पर फूल खिलते हैं फूल तरह तरह के होते हैं इनके अलग अलग रंग और खुशबू होती है सूर्य के चित्र के पास ही सूरजमुखी का फूल दिखाई गया दिखाया गया है यह फूल पीले रंग का होता है और सूर्य के निकलने पर खिलने लगता है यह फूल हमेशा सूर्य की ओर रहता है उसके बाद के नीचे दिए गए शब्दों में से उचित सर्वनाम चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए आप कोई नई गति क्या पाने अपना कुछ इन शब्दों का प्रयोग करके लिखना है तो पहला इसमें तुम्हारा नाम क्या है देखो तो कोई इधर से इधर ही आ रहा है खाने के लिए कुछ तो दे दो बहुत भूख लगी है मैंने अपना काम पूरा कर दिया है अब कहाँ जा रहे हैं तो इस तरह उसका वाक्यों में प्रयोग बताया गया है सातवाह ऊंची आवाज़ में पढ़िए और समझिए तो आपके जो दिए गए वो जोर से पढ़ना है उसके बाद स्वाध्यय का प्रश्न है अभ्यास के बाद साध्य के निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न फूलों से हमें क्या सीख मिलती है तो जवाब है फूलों हमेशा खुश रहते हैं आंधी और वर्षा को वे हंसते-हंसते सहन कर लेते हैं उनसे हमें यह सीख मिलती है कि हम प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक स्थिति में खुश रहें कठिन से कठिन परिस्थितियों को हम हंसते हंसते सहन कर ले बीजो प्रश्न है सूरज की किरणें क्या करती है तो तेना उत्तर सूरज की किरणें अंधकार को दूर भगाकर सारे संसार को प्रकाशित करती है तीजो प्रश्न से दीपक जग को कैसे रोशन करता है तो उत्तर कि दीपक अपने हृदय को झला झलाकर जग को रोशन करता है चौथा प्रश्न है धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए आप क्या करेंगे जवाब धरती को स्वच्छ बनाने के लिए हम कूड़े कचरे को इधर उधर न डालकर कूड़ेदान में डालेंगे धरती को सुंदर बनाने के लिए हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएंगे हम बाग और फुलवारियाँ लगाने की प्रवृत्ति में सहयोग देंगे पाँचवा प्रश्न से जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए तो उत्तर है जग में नाम कमाने के लिए हमें सदा अच्छे काम करने चाहिए दिनहीन लोगों की सेवा करनी चाहिए त्यार बीजो प्रश्न थे कि आपकी कल्पना में घेरे में लिखे गए शब्द संबंधी अन्य शब्द सोचकर पंखुड़ियों में लिखिए आप आकड़ी जैसे अंदर कहीं लिखवा त्यारबाद समान प्रास वाले शब्द पढ़िए और बोलिए तो वह सिर्फ पढ़ना और बोलना है जो आप देख सकते हैं तैयार से निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण लड़का तो लड़के वाक्य से पाठशाला के सभी लड़के प्रार्थना में नियमित है एक प्रश्न जो अपने पंखा तो यू परिवर्तन थे पंखे वाक्य प्रयोग हमारी कक्षा में दो पंखे है बीजों से आँख तो आँखें दुर्घटना में लड़के की दोनों आँखें चली गई तीजो से किताब तो किताबें मैंने कहानी की तीन किताबें खरीदी पौधा तो पौधे हमें बाग में नए पौधे लगाए पेन्सिल पेन्सिलें ये सभी पेन्सिलें अच्छी है चार बच्चे काव्य कव्य पंक्तियों को पढ़कर उसका भावार्थ लिखी है अँ आगे तुम जु सको काव्य पंक्ति आपेली है यु भावार्थी आप जो है तो दीपक सदा स्वयं चलता है लेकिन हमें प्रकाश देता है हम भी दीपक की तरह स्वयं कष्ट सहे લેકન દુખી લોકો કા દુઃખ દૂર કર ઉંને સુખી બના બનાસા કરવાવાળે માનવ કોઈ યશ મિલતા હૈ દિલ કે સચ્ચે ઓર અચ્છે કામ કરવાવાળે લગી દુનિયા કો સુંદર ઓર સુખમય બનાતા હૈ તો ઇસ તર વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે આજે પાંચમું એકમ જે હતું એના સાજાઇના પ્રશ્નો અભ્યાસના પ્રશ્નો અને એના જવાબો ખૂબ સારી રીતે આપવાનો પ્રયત્ન કરેલો છે હું માનું છું કે તમને ખરેખર આ ગમ્યો હશે અને જો ગમે તો અન્ય વિદ્યાર્થી સુધી આ વિડીયોને જે શેર કરજો અને ખાસ હાઇપ બટન છે એ ક્લિક કરો વા ખાસ એક વિનંતી છે જેથી કરીને સૌથી પહેલાં તમારા સુધી આ વિડીયો પહોંચી શકે હવે મળીએ આપણે નવા જ વિડીયોમાં